आज हमारे पास सोनी की एलईडी आई है। उसमें साउंड नहीं आ रहा है, तो हम साउंड चेक करेंगे किस वजह से साउंड नहीं आ रहा। ये हमने खोल ली एलईडी। अब मीटर्स चेक करेंगे। मीटर्स चेक करने के बाद पता चला कि जो साउंड की आई थी वो वोल्टेज ड्रॉप कर रही है, तो उसको निकालना पड़ेगा। तो हम ब्लोअर की सहायता से उसको निकाल लेंगे। अब ये मॉड्यूल लगाएंगे हम साउंड का। ये इसमें साउंड के मॉड्यूल में है, तो अपन ने ग्राउंड का वायर लगा दिया है, फिर 5 वॉट का वायर लगा दिया है। और ग्राउंड का ये ऑडियो इन। अब स्पीकर के चारों वायर अपन चारों टर्मिनल पे लगा देंगे। उसके बाद में प्लस माइनस, तो अपने को 5 वाट देना है, तो पहले माइनस जोड़ेंगे अपन। तो माइनस अपन आईसी के एनसी ले लेंगे, और प्लस वाला अपन दूसरी आईसी से चेक करके आप लगा सकते हैं। अब ऑडियो का वायर अपन आईसी से ही लेंगे। टीवी को ऑन करते हैं और चेक करते हैं सेट बॉक्स लगा के साउंड आ रहा है नहीं आ रहा है। अपन ट्यून लगाते हैं और हमारा साउंड हो चुका है ओके। प्रॉपर साउंड आ रहा है। थैंक यू माय